औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों 19 तारीख 10वां महीना 2023। आज सबसे पहले दोस्तों आज हमारे फ़लस्तीन भाइयों के लिए दुआ की अपील है। या अल्लाह इनके ऊपर रहम करे और इनकी मदद की जाए। या अल्लाह हमारे जितने मुसलमान मुल्क हैं उनको गैरत तो किसी को जागरी नहीं है, मगर या अल्लाह आप अपना जज्बा दिखाओ, अपना ऐसा मौजज़ा दिखाओ ताकि इनके ऊपर पूरे इसराइल के ऊपर ज़िलज़िला आ जाए और तबाह और खाक हो जाए। हमारे फ़लस्तीन मुसलमान भाई छोटे छोटे बच्चे शहीद हो रहे हैं, या अल्लाह उनके ऊपर रहम, इनके करम आप अपने हज़रत अली वाला जज्बा इनके ऊपर लाएँ ताकि ये तबाह और बर्बाद हो जाए। तो सबसे पहले ये अपील दुआ के लिए, इनके लिए दुआ मांगे, अल्लाह पाक इनके ऊपर रहम और करम फरमाए। तो दोस्तों आज शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके और मदीने वाले सरकार का नाम लेके शुरू करते हैं। आज तो बड़ा वीडियो हम लोग देखते हैं, यकीन करो दोस्तों बड़ा अफसोस होता है, छोटे छोटे बच्चे चिल्लाते हैं, मगर हमारे मुसलमान मुल्क किसी को भी गैरत नहीं जाग रही है। कोई पोड्री बोलता है मैं जा रहा हूँ, कोई बोलता है ये बोल रहा है मैं जा रहा हूँ, मगर हमारे जो ही नामी ग्रामी बंदे हैं तो उनको किसी मुल्क को भी गैरत नहीं आ रही है। तो दोस्तों बस शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके। और दोस्तों जो रेट आसमान में बात करते थे लोग, तो आसमानों में बात करते थे, उनको मैं अब ज़मीनों पे ले आया हूँ। दोस्तों जो लोग आसमानों पे बात करते थे रेट के, उनको मैं ज़मीनों पे ले आया हूँ। तो आज इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो रेट है जो देख के हैरान हो जाओगे। आज अख्तर गोल्ड फार्म ने तो सबको नीचे ले आया दोस्तों। जो बड़े बड़े कितने सिंध के अंदर मंडियों में जाओ कितने बड़े रेट होते थे, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोल्ड फार्म ने आप लोगों की मोहब्बत में रेट सारे गिरा दिए। अल्हम्दुलिल्लाह जो आसमान के रेट बातें करते थे वो ज़मीन पे लाके लेकर मैंने छोड़े। तो इंशाल्लाह आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। जी दोस्तों माशाल्लाह देखें काली बकरियों के शौकीन आ जाएं मैदान में। दोस्तों बड़े पेट की बकरी मेरे पास है जिसका चड्डा आप देखें, बहुत ही बड़ा चड्डा है माशाल्लाह। पेट देखें, वज़न देखें, और ये घरोली बकरी है, कोई मंडी शंडी वाली बकरी नहीं है। देखें माशाल्लाह इसका चड्डा देखिए आप, ये और बनेगा, ये और बनेगा मज़ीद। इसका आप चड्डा देख के हैरान हो जाओगे, ऐसी बकरी है। 4 दांत अभी हुई है माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों ये रेट सुनोगे आप हैरान। इन्हीं बकरियों के हम लोग 90 लाख बोलते थे, आज वो रेट नहीं है, वो हिसाब किताब नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ 55,000, सिर्फ़ और सिर्फ 55,000 में ये काली बकरी आपको जातन मिल रही है 55,000 में। ये देखें माशाल्लाह बड़े पेट की बकरी, और इसका चड्डा। अगर इस बकरी ने बच्चे के बाद 1.5 किलो दूध टाइम का नहीं दिया, बोलो अख्तर भाई आप व्यापारी नहीं हो, चोर हो। आप मुझे बोलना अख्तर भाई आप व्यापारी नहीं, आप चोर हो। अगर इस बकरी ने बच्चे के बाद 1.5 किलो दूध नहीं दिया तो फिर बोलना अख्तर भाई आप जैसे बोले थे वही, मगर मैं इनाम लूँगा दोस्तों। जिस भाई को पसंद आए इंशाल्लाह बाद में बोलना अख्तर भाई जैसे आपने बोला वही चीज़ आपने दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और अक्सर आज दो तीन बंदे मुझे कमेंट कर रहे हैं, बार बार नीचे कमेंट लिख रहे हैं। बस अल्लाह ताला उनको, कोई फारिग बंदे हैं जो बार बार कमेंट करते हैं, और जो देखने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो देखते हैं, जो फारिग है वो कमेंट करते हैं। मगर आप मर्द हो तो सामने आके बात करो, मुझे पता तो पड़े भाई आप क्या चाहते हो, आपका क्या मसला है। कोई मेरे से शिकायत तो सामने आके फ़ोन नंबर मैंने दिया हुआ है, रब्ता कर सकते हो, मेरे को गिला शिकवा दे सकते हो। खाली पीली आप कमेंट करते हो, अच्छी बात नहीं है ये। और औरतों वाला काम पीठ पीछे वाला नहीं करो। अगर बंदा हो तो बात करे सामने, भाई आपने मेरे साथ ये मसला किया, धोखा किया, कोई मसला है बात करें। कोई मसला है तो सामने बात करो, भाई आपने मेरे साथ ये मसला किया, आप मेरे सामने आ जाए। गिला शिकवा है तो आ जाएं भाई, ये मुसलमान भाई है, मसला हल कर देंगे, कोई मसला नहीं है, आप आ जाएं। मगर ये औरतों वाले पीठ पीछे कमेंट करना वो अच्छी बात नहीं है, सामने आ जाए, मर्दों वाला काम करो। अच्छा दोस्तों ये 55,000 रुपये की किसी दोस्त को चाहिए तो रब्ता। आज आखिर में एक दूसरा चीज़ का दीदार कराऊँगा दोस्तों, वो देखना इंशाल्लाह। एक नुमाइश लाया हूँ, एक खुदा की कुदरत लाया हूँ मैं, जो एक मौजज़ा है। तो किसी दोस्त को चाहिए उसके लिए भी रब्ता कर सकते। ज़्यादा लंबा चौड़ा वीडियो नहीं बनाऊँगा, मगर यह कि अपने मकसद पे आता हूँ। ज़रा इसका चड्डा दिखा देता हूँ। जी दोस्तों ये देखें माशाल्लाह, ये देखें दोस्तों, ये देखें ये चड्डा और बनेगा, इसका चड्डा और बनेगा। दांत खोलें, ये पेट देखें माशाल्लाह इसका, ये देखें दोस्तों बिल्कुल जवान। दांत देखें, लाजमी दांत देख कर लें, चला फिरा कर लें, तसली करके लें, बगैर पैसे किसी को अपना टोकन न लगाएं। और डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान, उनकी लोकेशन से भी बचना बराए मेहरबानी। वो 5 उंगलियां बराबर तो नहीं होती है, मगर ये है कि तसली करके लें, जिससे भी लें तसली करके लें दोस्तों। ये देखें दोस्त। अच्छा नंबर मेरा 031524914332। एक जियो फ़ोन का भी नंबर है 0330 31 29 735। ये कराची वालों के लिए 55,000 बकाया किराया लगेगा। जी दोस्तों तो एक काली झातन दूसरी मेरे पास आ गई, ये भी इंतहाई चड्डा बनाएगी, बहुत बड़ा माशाल्लाह। इसका वज़न देखें, गर्दन की ऊंचाई देखें। बकरी अक्सर जो काली झातन के शौकीन है वो सामने आ जाएं दोस्तों। आज बकरी अच्छी आ गई है माशाल्लाह। इसका रेट सिर्फ और सिर्फ 65,000
ये वही बकरियां जिनके हम लोग लाखों मुल करते थे, 90 करते थे, 80 करते थे, फिर बच्चे देती थी। उसके बाद हम लोग बड़े बड़े मुल करते थे, लाख 90, 1,20,000। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अभी वो 65,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए, जल्द से जल्द रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 65,000 में नकुल चेक करें माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें, चड्डा दिखा देता हूँ, ज़रा चड्डा दिखाएं इसका। ये देखें दोस्तों, ये चड्डा ऐसा बनाएगी दोस्तों, आप बोलोगे अख्तर भाई जैसे बोले थे उससे डबल हुई है माशाल्लाह। ठीक है, तो इसका दान ज़रा देख लें। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, बिल्कुल जवान बकरी। ज़रा छोड़ो सेट पे, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये गर्दन की ऊंचाई देखें, दुम की उठान देखें, चाल देखें दोस्तों। जिससे भी लें बहरहाल तसल्ली करके लें, चला फिरा के खिला पिला के लें, जान पहचान करके लें। किसी के खाली माशाल्लाह माशाल्लाह के ऊपर ऐसे नहीं, जब जैसे मैं बोलता हूँ माशाल्लाह मेरे माशाल्लाह के ऊपर भी मत जाएं, मगर ये मेरे से तसल्ली करके लें आप। बस किसी ने माशाल्लाह माशाल्लाह कर दिया और आपने पैसे लगा दिए, इस तरह नहीं होता है। मैं भी माशाल्लाह करूं मगर मेरे से तसल्ली करके लें। मैं कितना भी सच्चा हूं मगर आपके सामने झूठा हूं दोस्तों। तसल्ली करके लें, चाहे मैं हूं, जब मेरा भाई हो जाए कोई और हो, किससे भी लें तसल्ली लाजमी करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 65,000 किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें। और दोस्तों आज जुमेरात का दिन है, मैं बुध को माल लाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक ही दिन लगाता हूँ जुमेरात के दिन। अभी मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा रोज़ाना वीडियो लगाऊँ और आप दोस्तों को शौक़ दिखाता रहूँ, अच्छी चीज़ लाता रहूँ। काफ़ी दोस्त फॉलोवर मुझे बोल रहे हैं अख्तर भाई आपके इंतज़ार में कहीं और से लेते हैं, शिकायतें आती हैं। तो ये है कि इंशाल्लाह इंतज़ार करते रहें, चीज़ आती रहती है। तो इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हो गई दोस्तों। ये माशाल्लाह बिल्कुल तैयारी पे, बहुत बड़े पेट की बकरी है माशाल्लाह। कलर देखें, झातन में बिस्सर आ गई है मेरे पास माशाल्लाह, बिल्कुल बड़े पेट की बकरी है जी दोस्तों। तो माशाल्लाह इसका कलर देखें और ये झातन में बिस्सर है, बिल्कुल तैयारी पे। इसका पेट देखें माशाल्लाह, चड्डा बिल्कुल कंप्लीट आ गया है, दांतों में 6 हो गई है। और रेट सुनोगे आप हैरान हो जाओगे। इसका रेट अख्तर भाई आप झूठ तो नहीं बोल रहे हो, सिर्फ और सिर्फ 35,000। 35,000 में ये तकरीबन 10 दिन भी नहीं लगी बकरी आपको बच्चे दे देगी 2 इंशाल्लाह। 35,000 में 2 बच्चे आ गए, दूध आ गया, तो इंशाल्लाह और आपको क्या चाहिए दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000। वहाँ से बकरी को छोड़ें ज़रा, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें वज़न देखें, बकरी का पेट देखें माशाल्लाह। दांत ज़रा दिखाते हैं, उसका चड्डा देखा, तकरीबन 10-12 दिन लेगी, खड़ी नहीं हो रही अपनी जगह पे, क्योंकि उधर माल के पीछे आज पकड़ के इधर ले इधर ले। ये देखें दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ 35,000। दान खोलें, ये लाजमी देखें, दान चड्डा दिखाएं ज़रा, माशाल्लाह माशाल्लाह। आज तो रेट गिरा दिए दोस्तों अख्तर गोट फार्म ने। ये माशाल्लाह चड्डा देखें, अभी और बनेगा, जब 10 दिन बच्चे देगी और बनेगा। यहाँ पे छोड़े, जाने दे इसको, जाने दे माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 35,000। कलर इसका पंजाब में आया मगर ये झातर में बिस्सर है। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये देखें। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या जी दोस्तों। तो माशाल्लाह एक दूसरी बकरी मेरे पास आई है तैयारी पे, देखें माशाल्लाह, देखें बिल्कुल तैयारी पे। ये बकरी भी, ये उन बंदों के लिए सही है जो बोले अख्तर भाई हमारी गुंजाइश नहीं है, कम रेट की बकरी लाएँ गबन हमारे लिए, तो उनके लिए बेहतरीन चीज़ आ गई है दोस्तों इंशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ 36,000, सिर्फ और सिर्फ 36,000 में गबन बकरी बिल्कुल तैयारी पे, जो 10 दिन 12 दिन लेगी बच्चे देने में इंशाल्लाह। 2 बच्चे भी आ गए, दूध भी आ गया, और क्या चाहिए दोस्तों। ये झातन बकरियों में बिस्सर टाइप की बकरियाँ आ गई है। सिर्फ और सिर्फ 36,000 किसी दोस्त को चाहिए, जल्द से जल्द रब्ता करें। अक्सर आप बोलते हैं अख्तर भाई आप जुमेरात के दिन लगाते बिक जाते हैं माल और हम लेट हो जाते हैं। तो दोस्तों मेरा जुमेरात वीडियो का इंतज़ार लाजमी करें, क्योंकि जुमेरात के दिन ही मैं माल लगाता हूँ। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द, आजकल कोशिश करूँगा रोज़ाना लगाऊं, मगर दोस्तों गुंजाइश का मसला, ये भी इधर उधर से जुगाड़ करके चलते हैं। जिनसे इतवार को लेता हूं उनको जुम्मे को वापस पैसे कर देता हूं, फिर मंडी जाना नहीं होता है, पैसे मेरे पास नहीं अपने। बस ये रोनिंग वाला सब चलता है आप लोगों की मोहब्बत में, इस तरह चलते हैं। बस दुआ करो अल्लाह पाक मुझे अपना पैसा दे, ताकि मैं इंशाअल्लाह आप लोगों को शौक़ दिखाता रहूँ। तो ये दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 36,000। ज़रा दान दिखा देता हूँ, ये देखो दोस्तों, ये देखें, ये दान माशाल्लाह देखें, और उसका चड्डा दिखा देता हूँ आपको, बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। आखिर में इंतज़ार करना, आज आपको एक जज्बा दिखाऊंगा, खुदा की कुदरत दिखाऊंगा आपको। समझो एक चीज़, वो जिसके नसीब में होगा वो लेगा। ठीक है, छोड़ें, जाने दे। तो एक बकरी मेरे पास आई है जिसके साथ फीमेल बकरी है, और इसका रेट आप सुनोगे आप हैरान हो जाओगे। अख्तर भाई आप झूठ तो नहीं बोल रहे हो। बच्चा दूध पकड़ के पिलाना पड़ेगा, बकरी बच्चों में भूल चुकी है, मगर बच्चा बड़ा लाजवाब इसका। पटेरी में बिस्सर टाइप की बकरी है, कमज़ोर टाइप की है, मगर खोराक वगैरह खाएगी इंशाल्लाह अच्छी बन जाएगी आपके पास। जिसके साथ ये मादी बच्ची है, सिर्फ और सिर्फ 26,000, सिर्फ और सिर्फ 26,000 में ये बच्चा और बकरी दूध, समझे। और दोस्तों दूध होता है नसीब का। देखो मैं लाता हूँ मंडियों से, अक्सर लोग बोलते हैं अख्तर भाई
काफ़ी लोग नीचे बोलते हैं ये हो गया, झूठ बोलते हैं, आप लोग कमेंट करते हैं खाली पीली, मगर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ना आज तक किसी को ये बोला ना हो। जो चीज़ है वो बताता हूँ, क्योंकि हम लोग लाते हैं बुध के दिन लाते हैं, जुमेरात को भेज देते हैं आप लोग के पास। और ये दूध जो ये आरे वाला होता है, 2 टाइम का 1 टाइम का रुका होता है, फिर जाके ये और 3-4 गाड़ियों में सफ़र करके माल आता है। तो ये माल अपनी जगह से तब्दील होकर दूसरी जगह पे चले जाते हैं, उनकी नसें बंद हो जाती है। ये 10-15 दिन लगते हैं इनमें जाके बनेगा भाई। अभी जाते वक्त आप दूध खाली करते, कल बोला यार इसमें दूध अख्तर भाई कम आ रहा है, तो ये जाके आहिस्ता आहिस्ता इनकी नसें खुलेगी, जगह तब्दील हुई है, फिर जाके ये दूध पे उतरती है। मगर हमारा कोई अपने घर का तो नहीं है भाई, मैं आपको बोलूँ ये है वो है, मगर जो बात है अल्हम्दुलिल्लाह वो बताता हूँ। सिर्फ़ और सिर्फ 26,000 में इस तोहफे के साथ ये बकरी जल्द से जल्द फ़ोन करें और अपने घर पे मंगाए। किराया भाड़ा अलग, पंजाब वालों के लिए तकरीबन 31,000 रुपये की पड़ेगी, और पेशावर इनका समझ 31,000 रुपये की, कराची वालों के लिए 26,000। तो इससे बड़े और मेरी जान तो नहीं लोगे दोस्तों, ये आप लोग की मोहब्बत में। देखिए दोस्तों, ये देखिए इसके पीछे आवाज़ें लगा रही हैं, बच्चा इसका अपना ही अल्हम्दुलिल्लाह, मगर एक पकड़ के पिलाना पड़ेगा। जी वकार भाई, ये आपकी बकरी आ गई है भाई। आप जहाँ से देख रहे हो वीडियो तो बहरहाल देखें, बकरी आ गई है। फिर कोई और फॉलोवर मुझे कॉल कर देगा तो फिर नाराज़ मत होना। ये बकरी आ गई है जिसने बच्चा दिया है माशाल्लाह, 2 दिन हो गए। ये देखें माशाल्लाह इसका बच्चा नर है, 2 दिन हो गया, बच्चा नीचे छोड़े, 2 दिन का बच्चा है इसका साथ। और इसका रेट सिर्फ़ और सिर्फ दोस्तों आप लोग के लिए 45,000, सिर्फ़ और सिर्फ 45,000 में ये बकरी आपको बच्चे के साथ मिल सकता है। जल्द से जल्द ये किसी वकार भाई ने बोला है भाई बकरी लाना, तो ये वकार नाम के भाई को मैं बहरहाल बोल रहा हूँ, वीडियो देखना है आपको, ये बकरी अपने पास मंगा लो, फ़ायदे में जाओगे इंशाल्लाह। ताज़ी सुई है और एक बच्चा VIP इसके साथ, सिर्फ़ और सिर्फ 45,000 दोस्तों, 45,000। ये वही बकरियाँ जिनके 60, 65, 55 मुल होते थे, वो आज बकरी 45,000 में हो गई है। जल्द से जल्द रब्ता कर सकते हैं। बकरी जवान बकरी है, डबल हड्डी में माशाल्लाह, जिस्म वजूद भी अच्छा। बच्चा छोड़े नीचे, ये माशाल्लाह देखें डबल हड्डी में बच्चा है माशाल्लाह, 2 दिन में, मगर बच्चा देखें माशाल्लाह डबल हड्डी में। ये देखें दोस्तों, ये किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ़ और सिर्फ 45,000, मगर पहले वकार भाई देखेंगे, क्योंकि वकार भाई ने बोला अख्तर भाई मेरे लिए बकरी लाना, तो वो वकार भाई ने बोला मेरे नाम की जो वीडियो बनाना तो उसके, तो ये भाई वकार भाई आप देख रहे हो माशाल्लाह, ये सिर्फ़ और सिर्फ 45,000 में जल्द से जल्द रब्ता करें। ज़रा इसका चड्डा दिखाएं और दाम दिखाएं। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों। और दोस्तों जिससे भी लेते हैं दूध चेक करके लें, क्योंकि एक थन में कभी कभी अक्सर पानी आ जाता है और एक थन में दूध आता है। जिससे भी लें बहरहाल तसल्ली करके लें, जान पे अपने पैसे देते हो, हक लाली मेहनत के पैसे देते हो खुदारा। जिससे भी लें दूध चुआई करके फिर देखें इसमें दूध, ऐसे नहीं कोई पानी वाला दूध तो नहीं आ रहा है किसी थन से। तो जिससे भी लें बहरहाल तसल्ली करके लें। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह, जाने दें, ये दें देखो तो, ये देखें माशाल्लाह। जी दोस्तों माशाल्लाह देखें कपली बकरी आई है जिसके साथ 2 नर मादी बच्चे हैं। बच्चे छोड़े नीचे माशाल्लाह बच्चे। ये देखें दोस्तों, एक पूरा गुलाबी में है, एक कपले में। गुलाबी जो है वो नर है, कपली जो है वो मादी है। और माशाल्लाह रेट आप सुनोगे सिर्फ़ और सिर्फ 60,000 दोस्तों, ना 90 ना लाख, सिर्फ़ और सिर्फ 60,000, जिसके बच्चे 2 महीने के बाद ये बच्चों के पैसे हैं दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह कपला है, दोनों डबल हड्डी में बच्चे, और बकरी की खूबसूरत घरोली बकरी है, खूबसूरत बकरी है माशाल्लाह, लंबे थनों में बकरी है। ये देखें दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ 60,000, सिर्फ़ और सिर्फ 60,000। यही बकरियों के रेट हम लोग लालूखट में 1,10,000, 1,20,000, 90 मांगते थे। अल्हम्दुलिल्लाह वो रेट गिर गए हैं दोस्तों। बच्चे छोड़ नीचे, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें। बकरी बिल्कुल खाली है, इसमें ना आ रहा है ना शा रहा है, ना रुका हुआ दूध है, बिल्कुल खाली किया हुआ है दूध। तो इंशाल्लाह किसी दोस्त को चाहिए तो ये घरोली बकरी है, घर वाले से लिए, तो इंशाल्लाह इसके लिए भी जल्द से जल्द रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। ये देखें खूबसूरत, देखें इसकी दांत दिखा देता हूँ और चड्डा इसका करीब से दिखा देता हूँ। बच्चे छोड़ नीचे, ये देखें, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। बकरी पकड़े ले, दांत खोलें, ये चीज़ लाजमी तसली करें। चड्डा सर टांग पर खोल दिखाएं माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह बच्चा इसका। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों, देखें आप लोग की मोहब्बत में यकीन करो, आप लोग की मोहब्बत है, बस दुआ है अल्लाह पाक मेरे दुआ करें इंशाल्लाह मेरे कारोबार में बरकत रहे, और मैं खुसूसन उनको
सलाम करता हूँ जो मुझे बाहर मुल्क वाले जो इतनी इज़्ज़त देते हैं, बहरहाल मुझे बहुत दुआएं देते हैं बाहर मुल्क में जो हैं, और कराची वाले तो कराची वाले हैं माशाल्लाह, और पंजाब पेशावर जहाँ भी लोग रहते हैं बहरहाल हैं, तो कराची पेशावर स्वात जो भी जहाँ से भी हैं, पंजाब से हैं, मगर जो भी बैरूनी मुल्क में काम करते हैं, वहाँ प्रदेश में काम करते हैं तो अपने पाकिस्तानी ना, तो ये है कि मेरे लिए दुआ करते हैं बहुत। तो इंशाअल्लाह रब्ता करना है इस नंबर पे। जी दोस्तों, तो बर्रियों के शौकीन आ जाए मैदान में, जो बर्बरी पालने वाले हैं। सिंध की बर्बरी पट मेरे पास माशाल्लाह फीमेल पट आ गई है माशाल्लाह, तकरीबन 6-7 महीने की पट है। किसी दोस्त को चाहिए, रेट भी मुनासिब है ना। यही चीज़ सिंध, अंदरूनी सिंध के अंदर यकीन करो हम लोग इनके 45, 50, 60 हज़ार मोल होता है, मगर आज वो हिसाब किताब नहीं होगा। सिर्फ़ और सिर्फ 25 हज़ार, सिर्फ़ और सिर्फ 25। जो हम लोग जब सिंध की मंडियों पे जाते हैं तो इनका यकीन करो हमें बहुत बड़ा मूल्य देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कराची भी सिंध ही है, तो ये है कि हम जब मंडियों पे जाते हैं तो बड़ा मोल होता है इनका। सिर्फ़ और सिर्फ 25 हज़ार। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें। माशाल्लाह इसकी खूबसूरत देखें, उसके कान देखें, वजूद देखें, डबल हड्डी में। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ़ और सिर्फ 25 हज़ार में, जल्द से जल्द रब्ता करें। खीरी पट है, बहुत बेहतरीन और घरोली पट है माशाल्लाह। इसके कान देखें माशाल्लाह, असल बर्बरी है। कोई बर्बरियों का शौकीन है तो यकीन करो ये बिल्कुल मुफ्त है 25 हज़ार में, जल्द से जल्द रब्ता करें। और उसके कान भी उठेंगे ऊपर। जी दोस्तों, अभी आते हैं 2024 की कुर्बानी। ये देखें माशाल्लाह चंबा बच्चा मेरे पास अब लग आया है, खस्सी, वो भी खस्सी कुर्बानी वाला। किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों का सिर्फ़ और सिर्फ 32 हज़ार। तकरीबन इसकी उम्र होगी 5, 5.5 महीने का बच्चा है माशाल्लाह, और इसकी 32 हज़ार है। किसी दोस्त को चाहिए, देर मत करें और फ़ोन लगाएं और अख्तर भाई भिजवा दे। बहरहाल जो पहले फ़ोन करेगा इसके हाथ में, उसके नसीब में होगा। मैं ये नहीं बोल रहा भाई ये सिफारत करूँगा इसके लिए उसके लिए, मगर ऐसी चीज़, ऐसा कलर नहीं मिलता है, ढूंढने से भी नहीं मिलता है। तो ये हम लोग ढूंढ ढूंढ के लाते हैं। यकीन करो ये बच्चा देखें, इसका कलर देखें, इसके होंठ देखें, इसके चारों पहिया देखें, दुम देखें। इसको बोलते हैं चंबा। ये चंबी नस्ल अब लग फ्रेंड हम लोग जो है ना, ये बड़े मुश्किल, ये कलर तो मिलता ही नहीं है, ढूंढ ढूंढ के लाना पड़ता है। तो किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द इसके लिए रब्ता कर सकते हैं। ये बहुत बेहतरीन बच्चा मेरे पास आया हुआ है, देखें माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह, सिर्फ़ और सिर्फ 32 हज़ार में। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता। ये देखें माशाल्लाह, जाना मत दोस्तों, अभी खड़ा होना, अभी और दीदार बाकी है। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह एक पट मेरे पास आई है बिल्कुल तैयारी पे। ये पहला बच्चा दे रही है बिल्कुल तैयारी पे। ये वही चीज़ है जिनके हम लोग 70, 80 मोल करते थे, मगर वो रेट अभी दोस्तों नहीं है। इसका चड्डा देखें माशाल्लाह, अभी तो और उठाएगी, और पटेरी बेसर में है, दांत अभी 4 हो रही है, पहला बच्चा दे रही। रेट तो सुनोगे हैरान हो जाओगे दोस्तों। आज तो सिर्फ़ और सिर्फ 35 हज़ार, 35 हज़ार में ये आपको पट मिल रही है बिल्कुल तैयार भी। लोग तो झूठ बोल के देते थे 2.5 महीने की गबन है, 3 महीने की गबन है, वो धोखा फराट है, वो कोई यकीन नहीं होता है, वो ऐसे ही एक समझो रिक्स वाला काम है। तो ये चीज़ सिर्फ़ और सिर्फ 35 हज़ार में अल्हम्दुलिल्लाह 2 बच्चे आपके पास आ गए, तो इंशाल्लाह आपके पैसे भी आ गए और जानवर फ्री में हो गया। सिर्फ़ और सिर्फ 35 हज़ार। ज़रा उसका चड्डा दिखा देता हूँ, उसका दांत दिखा देता हूँ उसकी। ये देखें दोस्तों, उसकी वजूद देखें, खूबसूरत, ज़रा पकड़ें ज़रा। ये माशाल्लाह देखें दोस्तों, चड्डा देखें इसका, भाई शैतान है। देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, उसका चड्डा देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। दांत खोलें इसका, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह 4 हो रही है अभी, और ये सिर्फ़ और सिर्फ 35 हज़ार में। जल्द से जल्द रब्ता करें दोस्तों। ज़रा बगा इधर, माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह आते हैं, अभी एक दूसरी नस्ल मेरे पास आई है जिसका नाम है, एक होती है गुलाबी नस्ल, एक होती है गुलाबी नस्ल, मगर ये गुलाबी नहीं, ये गुलाबड़ी नस्ल है। गुलाबड़ी सिंध में ये इसको बोलते हैं गुलाबड़ी नस्ल। ये कलर जो आप देख रहे हैं, रुके ज़रा, छोड़ो बच्चा, इस कलर को बोलते हैं गुलाबड़ी नस्ल, गुलाबड़ी नस्ल, समझे। अक्सर यहाँ पे लोग कि बस जो घर से निकलता है और बोल देता टापरी, टापरी, पीली टापरी। अबे भाई पीली टापरी नहीं, इसको सिंध में मशहूर है गुलाबड़ी, इसको बोलते हैं गुलाबड़ी नस्ल। ये कलर सिंध में मशहूर है गुलाबड़ी नस्ल। तो ये दोस्तों सिर्फ़ और सिर्फ 2 बच्चों के साथ 45 हज़ार, 45 हज़ार में इस चड्डे के साथ बकरी आपको 2 बच्चों के साथ मिल रहा है। ना 50, ना 60, ना 70, सिर्फ़ और सिर्फ 45 हज़ार। आज मौका उठाओ, फ़ायदा उठाओ दोस्तों। मैं बोल रहा हूँ आज आप अख्तर गोड फार्म आप लोग मौके दे रहे हैं, ये फ़ायदा उठाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह ना नुक्स ना फाल्ट हो तो मेरा है, नुक्स होगा तो मेरा है, मगर चीज़ सही सलामत आप लोगों का है। बक्का है दोस्तों, बाद की गारंटी नहीं होती है। बाद में आपको खुदा न खास्ता मुझे हो जाए, मैं गाड़ी में माल लेकर आता हूँ,
तो कोई मसला मेरे साथ हो जाए, उसका गारंटी कुछ नहीं, अल्लाह पाक का निज़ाम है। ये अभी फ़लस्तीन में मसला हो रहा है, तो ये अल्लाह पाक उनको ऊपर बमबारी करे, उनको ऊपर आज़ाब दे जो इसराइल कर रहा है फ़लस्तीन के ऊपर दोस्तों। तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमें फ़तेह देगा ज़रूर इन फ़लस्तीनियों को। तो इंशाअल्लाह सिर्फ़ और सिर्फ 45,000 में दोस्तों, कहीं नहीं मिलेगी आपको, कहीं भी नहीं मिलेगी 45,000 में। जल्द से जल्द रब्ता करें। कराची वालों के लिए 45, पेशावर पंजाब के कोने कोने में 50,000 कार्गो के साथ ये गुलाबड़ी नस्ल आपको मिल सकती है, गुलाबड़ी नस्ल। जी दोस्तों का चड्डा देखें ज़रा, माशाल्लाह ये चड्डा देखें दोस्तों, ये दाम देखें दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ 45। जी दोस्तों तो माशाल्लाह आज मेरे पास मुंडी बकरी आई है, बड़े पेट की बकरी जो जातन में क्रॉस है। जातन की ये समझो ये वहीं की बकरियां होती है जहाँ से मैं जातन बकरियां लाता हूँ, ये वहीं की नस्ल होती है, मगर सेड वही होता है, मगर इनमें सिर्फ नर का फ़र्क होता है। कोई नर कैसा लगा देता है, कोई नर कैसा लगा देता है। तो उसकी वजह से दोस्तों इसकी चाल देखें, इसका वज़न देखें, इसकी छोटी सर मुंडी देखें, माशाल्लाह इसकी छोटी मुंडी है, देखें इसका सर देखें बिल्कुल छोटा है, एक क्वालिटी है दोस्तों ये। इसकी दुम की उठान देखें, अक्सर यहाँ पे हर बंदा बस बकरी बकरी देखता है, मगर बकरी की क्वालिटी देखा करें। इसकी थन की लंबाई देखें दोस्तों, ये अभी और थन बनाएगी। दांतों में 6 है दोस्तों। रेट सिर्फ और सिर्फ 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में ये बकरी मिल रही है। यकीन करो ये बकरियां, ये हम लोग किसी टाइम पे इसको हम 70,000 65,000 में बेचते थे, 80,000 में। आज वही बकरी हम ये 50,000 में दे रहे हैं, वज़नी बकरी। और इसका चड्डा ऐसा बनेगा आप बोलोगे अख्तर भाई वाकई आपने जैसा बोला वही चीज़ हमें मिली अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें दोस्तों, वज़न देखें, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों इसकी खूबसूरत की चमक देखें, इसका वज़न पेट का देखें। उसका चड्डा दिखा देता हूँ, उधर ले इसको, पकड़ें इसको। ये देखें दोस्तों इसका, ये माशाल्लाह अभी और बनेगा दोस्तों, अभी और बनेगा। दांत खोलें इसका, ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल 6 पे आ रही है। और किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों जल्द से जल्द रब्ता करें ऐसी बकरियों के लिए। अख्तर गोट फार्म आपको शौक़ दिखाता रहे और ऐसी चीज़ आपको लिए ढूंढ ढूंढ के लाऊं। बस दुआ करो दोस्तों मेरी गुंजाइश बन जाए, आप लोगों को रोज़ शौक़ कराऊं, रोज़ वीडियो दिखाऊं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह बस क्या करें, बस नसीब की बात है, मेरे पास गुंजाइश नहीं है। एक ही दफ़ा लाता हूँ, ये भी किसी से उधार लेके जाता हूँ। बस अल्लाह पाक मेरे बच्चों का रिज़्क़ आप लोगों की मोहब्बत में चलाता है। तो किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें दोस्तों। आज एक मेरे पास दुम भी आई है और आखिर में एक वीडियो में दिखाऊंगा, वो पता नहीं किसके नसीब में है, वो तो एक नसीब वाली चीज़ है। बस देखते हैं किसके नसीब में कौन मंगाता है। अभी इसके बाद दुम्बी का वीडियो दिखाता हूँ, उसके बाद आखिर में एक वीडियो है। अभी 2 3 4 जानवर हैं, मगर दीदार करें, दीदार करें। जी दोस्तों देखें माशाल्लाह अख्तर गोट फार्म आप लोग के लिए फ़ीमेल पट लाया है, जिसका कलर आपके सामने है। और इसके माशाल्लाह लंबाई दुम की देखें, कानों की पट्टी देखें, खूबसूरती देखें, माशाल्लाह चेहरा देखें। कोई कमी नज़र आ रही है तो बताओ दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 28,000 दोस्तों, 28,000 में ये अबलग पट आपको मिल सकती है। अख्तर गोट फार्म माशाल्लाह 4 महीने 4.5 महीने की पट है माशाल्लाह, और बहुत ही खूबसूरत कलर है, आला कलर खूबसूरत, ये एंड कलर हो गया समझो माशाल्लाह। दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। ये सिर्फ और सिर्फ 28,000 में ये पट खूबसूरत आपको अबलग मिल सकती है, जिसका कलर बड़ा कीमती है। ये देखें दोस्तों, इसका नकोड़ चेक करें, इसकी कानों की पट्टियाँ बिल्कुल सीधी जा रही है, कोई टेढ़ापन नहीं है, कोई मसला नहीं है, कोई नुक्स नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह साफ़ सुथरा जानवर है। किसी दोस्त को चाहिए 28,000 में, कार्गो के साथ आपको 30,000 रुपये की पड़ेगी। और कराची वालों के लिए सिर्फ और सिर्फ 28,000, सिर्फ रक्शे का किराया देना पड़ेगा आप लोगों को। ये देखें दोस्तों, ये देखें। तो अभी देखते हैं दोस्तों, अभी सब्र करें। और गब्बन बकरियाँ भी हैं जी दोस्तों। तो माशाल्लाह भी मेरे पास टेढ़ी बकरी आई है, जिसके साथ ये चड्डा देखें, 2 बच्चे हैं माशाल्लाह। इसका चड्डा बड़ा इबरत माशाल्लाह देखें। और दूध समझो दूध की मशीन है, दूध की मशीन है दोस्तों। इसके साथ 2 मादी बच्चियाँ हैं। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह माशाल्लाह। इसका दूध देखें, ये देखें दोस्तों, और रेट सुनोगे हैरान हो जाओगे दोस्तों। इधर चलें ज़रा, ये देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह। अच्छा दोस्तों, इसमें एक दूसरी चीज़ है, वो मैं आपको बता दूँ। उसमें कोपरे का तेल लगा देना, कोई मसला, ज़रा पकड़ें, ज़रा इसको। इसमें छोटा सा मसला है, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये कोई मसला नहीं है, एक तो लोगों फराडगिरी करते हैं, वो वाला चीज़ नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसका। जी दोस्तों, तो ये ज़रा देखें आप, यहाँ से इसको ये कि अपनी टांग जो ही ना यहाँ पे लगा देती है, उसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा सा मस्से आ गए हैं, मगर नीचे बिल्कुल क्लियर है। कोपरे का तेल लगा देना और इसमें झालंग लगा देना। झालंग मतलब कपड़ा लगा देना, ताकि इसकी टांग यहाँ पे नहीं लगे, इसकी वजह से ये ज़ख्म थोड़ा बढ़ जाता है। तो इसका मसला नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 45,000 में जल्द से जल्द रब्ता करें। दोनों बच्चों के साथ 45,000, दोनों बच्चों के साथ 45,000 में ये दूध की मशीन माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें
बकरी का कद देखें और दूध देखें दोस्तों, बकरी का कद देखें और दूध देखें। बच्चे माँ पे नहीं गए, बच्चे बाप पे गए माशाल्लाह। दोनों बच्चे मादी हैं। किसी दोस्त को चाहिए तो आप बिल्कुल देर मत करें माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत बच्चे हैं इसके, देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, देखें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें, सिर्फ और सिर्फ 45,000। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में दोनों बच्चों के साथ। यानी किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें, देर मत करें दोस्तों। इसका चड्डा दिखा देता हूँ और इसके दान दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखें दोस्तों इसका चड्डा माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों बकरी के कद पे नहीं जाएं, कीमत पे मत जाएं माशाल्लाह। चीज़ देखें दोस्तों, और गुलाबी होंठों में दोस्तों। अभी इंशाल्लाह आखिर में आपको आखिरी धमाका दिखा रहा हूँ, दीदार करते रहें दोस्तों। अभी आते हैं दर्द के इलाज में माशाल्लाह। आज मेरे पास दुम्बी, मैंने कल गब्बन ली थी, मगर इसने अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैंने उधर ली और बांधी गाड़ी के पास, तो इसने आधे घंटे के बाद बच्चा दे दिया, नर माशाल्लाह माशाल्लाह। नर बच्चा दिया, पहला बच्चा दिया है माशाल्लाह दुम्बी ने, और दुम्बी पहला बच्चा दिया है दुम्बी ने। और दोस्तों इसका रेट आज सुनोगे आप हैरान हो जाओगे, सिर्फ और सिर्फ 50,000। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में आपको समझे भैंस मिल रही है। इसका आधा किलो दूध और भैंस का किलो दूध बराबर होता है दोस्तों। इतना गाढ़ा दूध गाय का, दुम्बी का सॉरी। तो ये है कि दुम्बी माशाल्लाह, ये देखें इसका नर बच्चा दिया है कल मंडी में जैसे मैंने लिया है। अभी खुद भी बच्ची है, खुद भी पहला बच्चा दिया। देखें इसका चड्डा देखें, हैरान। इसके निप्पल देखें, बिल्कुल गाय का जैसा निप्पल होता है। आज तो वो निप्पल वाली में लाया हूँ भेड़। तो किसी दोस्त को चाहिए, इसका चड्डा देखें माशाल्लाह, पीछे से टूटा हुआ भी नहीं है। अभी इसमें खीस पड़ा हुआ है। तो ये अभी और मज़ीद दूध पे उतरेगी जब आपके पास खोराक खाएगी तो इंशाल्लाह। ज़रा दांत खोलें, पकड़े, बच्चा छोड़े नीचे, बच्चा छोड़े नीचे। और ये पहला बच्चा दिया इसलिए घबरा रही है। ये देखो दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, पहला बच्चा। ज़रा चड्डा दिखाए ज़रा, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों ये देखें जैसे गाय के निप्पल होते हैं, बिल्कुल वही चीज़ है दोस्तों। नक्कोड़ देखें, जवान दुम्बी है। पहले मैंने दो तीन दुम्बी लाई थी, वो 4 दांत थी, मगर ये अभी 4 पे हो रही है, समझो तीसरा चौथा दांत निकाल रही है अभी। तो इसका मकसद इसने पहला बिल्कुल बच्चा दिया। इसको हम लोग सिंधी में बोलते हैं उर्ब। उर्ब का मतलब होता है छोटी बच्ची जो पहला बच्चा देती है। तो सिर्फ और सिर्फ ये देखें दोस्तों, चड्डा पीछे से देखें, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में। अभी आखिर में आपको दिखाता हूँ धमाका, जो नसीब, जो घर का नसीब भी होता है और फार्म का नसीब भी होता है। तो अभी देखते हैं वो नसीब किसके नसीब में है। ठीक है, तो आइए इंशाल्लाह आखिर में आते हैं उस नसीब के ऊपर, जो नसीब किसके नसीब में है। बकरी में भूल गया था, ये बकरी माशाल्लाह बिल्कुल तैयारी पे। इसका कलर देखें, पीली झातन बोलते हैं। ये भी झातन में शुमार है कि गर्दन क्योंकि काली है, ये झातन में शुमार है, वहीं से वहीं इलाके की है दोस्तों। दांतों में 4 है माशाल्लाह, बिल्कुल तैयारी पे। दूसरे बच्चे दे रही है माशाल्लाह। इसका चड्डा देखें, इसकी खूबसूरती देखें, वज़न देखें। रेट सुनोगे आप हैरान हो जाओगे दोस्तों। रेट सिर्फ और सिर्फ 40,000। 40,000 में ये गब्बन बकरी तैयारी वाली आपको मिल सकती है। जल्द से जल्द रब्ता करें, फिर बिक जाती है। आप लोग बोलते हैं अख्तर भाई अभी तो लगाई थी, अभी सेल हो गई। तो बिल्कुल बकरी तैयार है, 2 बच्चे आ गए, पैसे आ गए। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 40,000 में किसी दोस्त को चाहिए गब्बन बकरी तैयारी वाली। नाचू भी लग रही है, देखो जिसकी चाल लग रही है जैसे कोई नाचू बकरी है। तो इसकी चाल जो है नाचू बकरियों की तरह है दोस्तों। ज़रा चलाएं, इसकी चाल जैसे नाचू बकरी की होती है उसी तरह चाल इसकी है। देखें ये बिल्कुल चाल इसकी उसी जैसे नाचू बकरियाँ नाच चलती है। देखें दोस्तों, मुझे तो ये नाचू बकरी लग रही है, मगर ये है कि मैंने ये जिस मंडी से लाई इसका नाम जुड्डो है दोस्तों। चड्डा दिखा देता हूँ और उसके दाम दिखा देता हूँ। ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल तैयारी पे दोस्तों। दांत खोलें, ये देखें दोस्तों। अभी आते हैं आखिर नसीब के पास, जो नसीब किसके नसीब में है देखते हैं। आ जाए दोस्तों, मुझे तो ये बकरी नाचू लग रही है। कोई दोस्त ले तो अच्छा है, क्योंकि ये बकरी मुझे नाचू लग रही है, जिसकी चाल लग रही है नाचू वाली। दोस्तों ये टेडी बर्बरी मेरे पास खड़ी हुई है। किसी दोस्त को चाहिए तो 15,000 रुपये की, जल्द से जल्द रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह। ये मेरे पास टेडी खड़ी हुई है काफ़ी दिनों से। देखें 15,000 में किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता कर सकते हैं। ये देखें दोस्तों, 15,000 में फाइनल रेट है। किसी को चाहिए तो इसके लिए रब्ता कर सकते हैं। जी दोस्तों, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो वो मैं ये बोल रहा हूँ, जैसे इंसान के घर में एक माजूर बच्चा पैदा होता है, जहाँ
कोई लंगड़ा लूला पैदा होता है तो उसमें घर की रौनकें और चानस जाग जाती है। तो मैं आज लाया हूँ आप दोस्तों की वजह से एक फार्म की रौनक। ये है फार्म की रौनक। किसी को फार्म के लिए समझो अपनी रौनक चाहिए तो यकीन करो ये एक मौजज़ा है। एक समझो ये कभी किसी के पास बकरियों का दूध पिलाओ, कभी इसको भैंस का दूध पिलाओ, कभी किसको क्या बकरी का दूध पिलाओ, भेड़ का पिलाओ, मगर ये एक समझो फार्म की रौनक हो जाएगी आप लोग के लिए। बेहतरीन एक समझो एक नुमाइश है, ये समझो एक मौजज़ा है। अल्लाह पाक इंशाल्लाह ऐसी चीज़ों के लिए बड़े खुश होता है अल्लाह पाक। इनके ऊपर जितनी मेहनत करेगा इतनी आप लोग का फ़ायदा है दोस्तों माशाल्लाह, क्योंकि ये एक होते हैं मस्तानी टाइप के जानवर, तो इंशाल्लाह इसके ऊपर अल्लाह पाक समझो खुश होता है। ये देखें दोस्तों, ये देखें इसका, देखें ये देखें दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों जल्द से जल्द रब्ता करें। इसका रेट सिर्फ और सिर्फ 20,000 में ये आपको मिल सकता है। फार्म की रौनक, फार्म की नुमाइश समझो। ये देखें दोस्तों, ये देखें, इसकी चाल दिखा देता हूँ आपको। ये देखें, ये समझो एक नुमाइश है, नुमाइश दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 20,000 दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए तो जल्द से जल्द रब्ता करें। ये आपके लिए समझो एक बेहतरीन नज़ारा है खुदा पाक का, क्योंकि ये घर में जब पैदा होता है माजूर बच्चा, जहाँ कोई बीमार समझो मस्ताना टाइप का बच्चा पैदा, तो घर में रौनकें होती हैं, नसीब जाग जाता है। तो ये समझो आपका फार्म का एक रौनक हो जाएगा, फार्म आपका इंशाल्लाह चमक जाएगा। वाकई बोलोगे अख्तर भाई ने जो बात बोली थी वही हुई। सिर्फ उसको बकरी का दूध पिला देना, और जब किसी के पास भैंस है, फार्म पे भैंस हैं तो वो उनको दूध पिला देना भैंसों का। ये देखें दोस्तों उसकी चाल, ये ये देखें दोस्तों, ये देखें इसकी चाल ये रही। तो किसी दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द रब्ता करें। तो वीडियो के आप लोगों को मदीने वाला सरकार के सदके आबाद हो, आबाद रहो, और ऐसी चीज़ आपको दिखाता हूँ, आपको शौक़ दिखाता रहूँ। अस्सलाम वालेकुम।